लॉन्डो इस वीडियो के बाद तुम सिंगर बन जाओगे, पूरी तरह से दिखाता हूँ अभी एक ट्रिक तुम्हारे लिए। सिंगर बनने के लिए तुम्हें सबसे पहले चाहिए इको रूम और सेकंड में चाहिए म्यूजिक। और म्यूजिक कैसे निकालते हैं अभी बताता हूँ तुम्हारे लिए। जाने से पहले वीडियो को शेयर कर लेना। सबसे पहले कोई भी ब्राउजर ओपन कर लेना, फिर सर्च मारना है वोकल रिमूवर एआई। फिर सबसे पहले वेबसाइट दिखेगा उसमें क्लिक कर देना। फिर ऐसा इंटरफेस देखेगा। अगर म्यूजिक निकालना है तो ऊपर वाला, अगर आवाज निकालना है बिना म्यूजिक की तो नीचे वाला। उससे पहले गाना सेलेक्ट करना पड़ेगा। ग्लास गाना सेलेक्ट करने के यहाँ पर कोई भी अपना गाना ऐड कर लो। गाना ऐड करने के बाद तुम्हें जो चाहिए वो कर सकते हो। इधर सब चीज हो जाने के बाद नीचे में सेव बटन होगा। अगर म्यूजिक चाहिए तो ऊपर, आवाज चाहिए तो नीचे। दबाने के बाद तुम्हारे वीडियो डाउनलोड स्टार्ट। इसका वेट करे फॉलो तुम्हारा।